जिन्होंने तुम्हें दलील किया था, अल्लाह तुम्हें उनके सामने फिर खड़ा करेगा अजीज बनाकर। ऐसे मामलात अल्लाह के सुपुर्द कर दें। उफ़व्विज़ु अम्री इलल्लाह, ए अल्लाह ये मामलात मेरे बस के नहीं है, तेरे हवाले कर रहा हूं, तू संभाल ले। और याद रखे अल्लाह की अदालत का कानून अदल इंसाफ ये है, वमा कान रब्बुका नसिया, तेरा रब भूलने वालों में से नहीं है।